हेलो दोस्तों, जय श्री राम। जैसे कि सर्दियों के मौसम में ना खाज खुजली के अलावा खांसी जुकाम भी हो जाता है। थोड़ा सा भी हम थोड़ी सी भी लापरवाही करते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, ठंडी होती है, और पानी ठंडा पी लेते हैं तो खांसी हो जाती है, या मूंगफली खाने के बाद भी खांसी हो जाती है। तो मूंगफली के बाद कभी भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, और ना ही पक्का खाना खाने के बाद तला हुआ होता है। पार्टियों में भी पूरी वूरी होती है, जैसे तली हुई चीज़ खाने के बाद हम पानी पी लेते हैं तो उससे हमारे को खांसी हो जाती है। तो इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखें, और जब भी पानी पीना हो गर्म पानी पिएं, उससे खांसी को राहत मिलेगी। सोते समय नाक में तेल लगाएं।